टायर टूट गया था तो तगड़ा सीन हो गया था भाई। और आज वाली वीडियो में भाई दिलों की धड़कन का और किंग कॉन्ग का टोचन करने हम जा रहे हैं। सुरेंद्र भाई बोल रहे हैं टोचन करना है भाई। कोई दिक्कत नहीं, आप करना है। हाँ करना है भाई, करना क्यों नहीं है यो। हाँ पब्लिक भी डिमांड कर रही है और अपना दिलों की धड़कन भाई कहीं नहीं खड़े हैं, सब नाम भी लिखवाना है और वॉशिंग भी करनी है इसकी। तो फटाफट एक बार पहले किंग कॉन्ग की वॉशिंग कर ला और फिर इसकी वॉशिंग करेंगे और फिर लोकेशन में मिलते हैं आप सभी को। बराबर वेट में टोचन करेंगे भाई, बराबर वेट दोनों ट्रैक्टरों में 26 नंबर टायर है, पेटी वगैरह सब चीज सेम है, बिल्कुल सब चीज सेम और बराबर इक्वलाइजेशन करके टोचन करेंगे। सुरेंद्र भाई लग रहे हैं पीछे, ये देखो माँ जो घेर दिया और मैं भी अब खाना खा लूँ और फिर वॉशिंग करते हैं स्वराज की। लो भाई आज तो बाहर जा रहा चमका दी जीप भी और सुरेंद्र ओवन ट्रैक्टर चमकान अपना टोचन किंग भी धो दिया भाई। फिर नहीं तो चला टोचन करने फिर। हाँ भाई अरे क्यों दुखी हो रहा भाई थोड़े इतना तो करता है कुछ। ओ धोना था मैन तो ओ खड़ा मैन तो हाँ उन्हें धोंगे तेरी मैं इस गल नहीं पंगा लेवा मैं जमगा मुड़ रहा नहीं ट्रैक्टर यो सर क्या इसमें जो टूटे थोड़े है। लो भाई दिलों की धड़कन हो गया स्टार्ट, अब वॉशिंग कर ले इसकी ब्रदर, कपड़े कोई दिक्कत नहीं। एक बार भाई थोड़ी स्वराज की वॉशिंग करता है और सब सलाइन सर्फ चढ़ा के ले चला यार, जिन्हें नहीं सुनना बंद करता है यार, पीछे सुनता भी नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं। इतनी तगड़ी आवाज है अपने स्वराज की, बहुत ज़्यादा तगड़ी। हल्की वॉशिंग मारते हैं इसकी फिर लेके चलते हैं। नहीं टायर मेरे वीरो टोचन किंग के भाई टायर आ गए ट्रांसपोर्ट पर, एक दो दिन में लेके आऊँगे और फिर डाल दें टोचन किंग में भी। बाहर खड़ा लड़ेगा लो भाई ट्रैक्टर की वॉशिंग हमने कर दी और अब लेके चलते हैं। थोड़ा कपड़ा मार ला गिल्ली सीट है और करते हैं टोचन वेट करा के। किंग कॉन्ग टोचन डाल लिया। लो भाई चल पड़े, ट्रैक्टर धोते टाइम कपड़ों की हालत खराब हो गई। लो भाई बता ट्रैक्टर का कंडा करवा ला, देखते हैं इक्वल वेट है या फिर ज्यादा कौन सा कितना है। दोनों ट्रैक्टर का कंडा करवाएगा, इक्वल वेट करवाऊंगा दोनों में। जो अपने में कमरा या तो एक दो जने ने बैठा लेंगे जो और लगभग उसमें तो पूरा ही पाओगा, अपने में कम पा सकते, बाकी के अंडे पता लग जाएगा। Con ra chúng ta दिक्कत है यार, थाम दे। लो भाई वेट करवा के चल पड़े। हाँ टोचन की जगह बस आज पीसीआर ना मिले। चैन भाई है भाई, पीसीआर मिले भी की तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं मिलती। लगी मेरे वीरो रेस। लो भाई बस लो भाई कर दिया टोचन, दिलों की धड़कन फ्रेंडली टोचन ना भाई, कोई माइंड मत करियो। ट्रक ज्यादा उठा पड़ा आंखों से वेट है तो डिसबैलेंस हो रहा। चले
ये भाई पहला ट्रैक्टर 2600 नंबर जॉन डियर 600 नंबर स्वराज